नंबर क्या है इसका? यार तो आधा घंटा गाड़ी खड़ी हुई है वहाँ पे, तुम क्या कर रहे थे इतनी देर से? गोवा रेलवे स्टेशन निकलने के बाद चलती गाड़ी में हुई एसीपी। चैन पुलिंग इस लड़के ने की है, जुर्माना देकर छोड़ा गया। नहीं, कहाँ से करी है तूने? फाइन देकर लड़के को छोड़ा गया, जुर्माना उसने भर दिया था बाद में।